सैलून एंड इसको बनाने में मुझे 4 आवर्स मिले, बट मुझे वो आउटकम मिली क्या जो मुझे चाहिए था। लेट्स सी व्हाट्स इनसाइड। ये मैंने पैक किया हुआ है। ये सब बीड्स मिले, ये फ्रीबी में मैंने किसी को दिए थे तो मैंने अपने वाले में भी डाल दिया। थैंक यू का कार्ड। लेट्स ओपन। इसके अंदर इतना सब कुछ है। कैन यू इमेजिन? सी आई हैव दीज ऑल थिंग्स। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं अपने फेक नेल से। 4 सेट मिले हैं, 1 2 3 4। ठीक है, ये देखो इतना सुंदर हमने नेल्स बनाए हैं। सम आर्टिफिशियल नेल्स जो बाहर से मिलते हैं, सम ऑलरेडी फेक नेल्स जो बाहर से होते हैं विदाउट कलर्ड, like see like transparent and white. Okay, to practice on it. एंड जो स्टैंड होता है प्रैक्टिस करने का वो है हम लोगों का, ये निकालने दो मुझे, ये जिसमें हम प्रैक्टिस करते हैं। इस पर आप इजीली रख सकते हो नेल को, मैं दिखाती हूँ रख के। मान लो अगर आपको इस पर करना है, ये ले लो, इस पर ऐसे रख, इस पर ऐसे रख के। अभी ये अनस्टेबल हो, अभी हम लोग बेड पे है ना तो थोड़ा सा नहीं हो रहा है। ये हमने डिब्बी में रखा है। क्यूटिकल ऑयल दिया है, देन सब नेल पेंट्स दिए हैं, करके भी दिखाऊंगी लास्ट में। ओके, नेल पेंट्स दिए हैं, एक और है। ये हमने सिरम दिया है, ग्लिटर्स हैं इसमें, यहाँ पे लिखा भी हुआ है। एंड ये है वो जिससे ऐसे करके हम दबाते हैं एंड यूवी लैम्प में करते। तो अगर आपके पास यूवी लाइट है ना तो आप उसमें भी डाल सकते हो इससे। उसके बाद हमारा मेन आ जाता है, हम लोग यहाँ वीड और सोप है टू वॉश योर हैंड्स। फाइनली में आते हैं हम लोग का नेल ग्लू जो पूरा होममेड है। ये मैंने आर्टिफिशियल नेल पेंट डाला है, देखो। उसके बाद एक ब्रश डाला है, ट्वीज़र डाला है और नेल फाइनर डाला है। ट्वीज़र इसलिए क्योंकि यहाँ पे स्टिकर्स भी हैं, ये देखो स्टिकर्स। चलो बाय बाय।